एमपी में जहरीली कफ सिरप से मरने वाले बच्चों का आंकड़ा बढ़ गया है। पिछले 24 घंटे में के भीतर 4 और बच्चों की मौत हो गई है। अब तक छिंदवाड़ा के कुल 18 और बैतूल से 2 बच्चों की मौत हो चुकी है। राज्य के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला ने इसकी पुष्टि की। उन्होंने बताया कि इन 20 बच्चों की मौत दूषित कफ सिरप पीने से किडनी फेल होने के इलाज के दौरान हुई है, जिनमें से 2 बच्चों की मौत पिछले 24 घंटे में हुई। छिंदवाड़ा में लगभग 600 कफ सिरप की बोतलें मिली है, जिनमें से 443 बोतलें पहले ही बरामद की जा चुकी है। उन्होंने बताया कि मान्यता प्राप्त सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं यानी कि आशा कार्यकर्ताओं और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को घर घर जाकर बची हुई बोतलें इकट्ठा करने का निर्देश दिया गया है, ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि उनमें से कोई भी इस्तेमाल में ना रहे। उनके अनुसार सरकार द्वारा इस घटना की गहन जांच की जा रही है।